आप लोगों ने कभी ना कभी ये गेस किया होगा कि मंदिर में घंटियाँ क्यों होती हैं? क्या आप लोग जानना चाहते हैं? तो जानना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करके बेल आइकन पर प्रेस कर दें। तो दोस्तों मंदिर मंदिर में जाते समय आप लोगों ने घंटियों की आवाज़ सुनी होगी और बड़े चाव से आपने घंटी बजाई होगी। लेकिन क्या आपको घंटी बजाने के पीछे का साइंस पता है? दरअसल दोस्तों कई लोग धर्मों के कई चीज़ों के अंधविश्वास का नाम देते हैं, लेकिन उनमें कई कई साइंटिफिक बातें भी मौजूद होती हैं। जैसे मंदिर में जो घंटियाँ लगी होती हैं उन्हें सिर्फ देवताओं के प्रसन्न करने के लिए नहीं लगाया जाता, बल्कि इन घंटियों का साउंड एक पॉजिटिव एनर्जी भी क्रिएट करता है। यही नहीं, घंटियों के साउंड में जो वाइब्रेशन होती है वो इतनी पावरफुल होती है कि उसके आसपास कांटेक्ट में आने वाले या बैक्टीरिया मर जाते हैं। इसलिए ही मंदिरों के आसपास का एरिया काफ़ी सकारात्मक माहौल वाला और बैक्टीरिया से दूर होता है। हमारे तो आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक कर दें।